हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका डिलीशियस फूड किचन में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ एक पकौड़े की रेसिपी। और ये पकौड़े की रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है। तो आप कभी भी किसी भी मौसम में इस पकौड़े की रेसिपी को बना सकते हैं। और वैसे भी पकौड़ा बड़ा हो या छोटा, सबको बहुत ही पसंद आता है। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना इस पत्ते के पकौड़े की रेसिपी को। यहाँ पे मैंने 6 से 7 मीडियम साइज़ के पत्ते लिए, जिनको अच्छे से धुल के मैंने ऐसे बारीक कट कर लिया है। 1 कटोरी बेसन लेंगे, आधा छोटा चम्मच हींग, 1 छोटा चम्मच खटाई, आधा छोटा चम्मच हल्दी, 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, 1 छोटा चम्मच नमक, ये भी टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, 1.5 छोटा चम्मच धनिया पाउडर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले इसको मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने एक बड़े बाउल में इन जो सारे कटे हुए पत्ते उनको ऐड किया। इन पत्तों को ऐड करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे बेसन, हल्दी पाउडर, हींग, गरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। इसकी क्वांटिटी आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ खटाई। आप इसकी जगह पे आमचूर पाउडर या फिर इमली का पल्प भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी हम इसमें बिल्कुल भी नहीं ऐड करेंगे, क्योंकि जब इन पत्तों को हम मिक्स करेंगे तो इसमें मैंने नमक, खटाई ये सब डाला है, उसकी वजह से ये खुद ही पानी छोड़ेगा। तो देखिए बिल्कुल डो की कंसिस्टेंसी जैसे ये बन गया है। तो अब चलते हैं, तेल गरम कर लेते हैं। तो एक कढ़ाई में मैंने तेल गरम किया, तो चेक किया तेल बिल्कुल गरम हो गया है। तो अब जो पेस्ट बनाया था उसी से हम छोटे छोटे पकौड़े जैसे शेप बना के हम उसको तेल में डालते जाएंगे। और जो आंच है उसको हम लो कर देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको दोनों साइड से पकौड़ों को फ्राई कर लेंगे, जब तक इनका कलर ना चेंज हो जाए, लाइट ब्राउन कलर ना हो जाए। तो देखिए जो पकौड़े हैं उनका कलर चेंज हो गया, ये थोड़े लाइट ब्राउन हो गए और ये बहुत ही क्रंची भी हो जाते हैं। तो इनको हम किचन नैपकिन पे निकाल लेते हैं। तो ऐसे ही करके जो पेस्ट बचा हुआ है उनसे भी हम पकौड़े बना लेंगे। तो ये पकौड़े बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही सिंपल है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को और अपना एक्सपीरियंस मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए। और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।